मैंने फरमाया कि घर के सामने मस्जिद है और स्पीकर की आवाज़ बहुत ही ज़्यादा है जिससे दिक्कत होती है घर के बुज़ुर्गों को। तो क्या हम मस्जिद के कमेटी वगैरह को ऐसा कह सकते हैं कि आवाज़ थोड़ी मध्यम कर दें? जी बिल्कुल कह सकते हैं और ये आपका बिल्कुल हक़ है। अज़ान भी बुलंद आवाज़ से देनी ही है, लेकिन बाद औक़ात स्पीकर्स का रुख ऐसा होता है कि वो नीचे की तरफ किया होता है कि वो घरों के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है और लोगों को तकलीफ़ होती है। तो बिल्कुल आप कह सकते हैं उन्हें चाहिए कि एक लोहे का पोल ज़रा ऊंचा करके लगाएं और ऊपर स्पीकर लगाएं। अब आवाज़ थोड़ी ऊपर जाएगी और बहुत प्रेशर कम हो जाएगा। असल में वो मीनारों के ऊपर नीचे लगाए होते हैं, आवाज़ नीचे को जाती है और बाइस तकलीफ़ व अजियत बनती है और होना नहीं चाहिए। अजान हो तो इससे तो राहत और सुकून मिलना चाहिए, अल्लाह का जिक्र हो रहा है, लेकिन वही अगर बाइस तकलीफ़ होने लगे सिर्फ कुछ लोगों के खिलाफ हिकमत उमूर की वजह से, अजान के अंदर मसला नहीं है, उनके खिलाफ हिकमत स्पीकर्स लगाने पर है और इसके ऊपर आप बिल्कुल गुजारिश करें और उन पर वाजिब है कि आपको इस तकलीफ से दूर करें, इसके लिए कोई अच्छी तदबीर इख्तियार की जाए।